हेलो प्लांट्स लवर, वेलकम टू माय पेज इनवैल्यूएबल ग्रीनरी। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि अपने गुलदाउदी के पौधे को अगले सर्दियों के लिए कैसे बचा कर रखना है। जब आपके पौधे पर फूल आना ख़त्म हो जाते हैं सो अपने पौधे को कुछ इस तरह से ऐसे कट कर देना है, एकदम पास से आपको केवल 4 से 5 इंच तक का ही पौधा छोड़ना है। उसके बाद आपके प्लांट पर नीचे से न्यू शूट्स निकल कर आएंगे और आपका पौधा ज़्यादा दिनों तक सेफली रह पाएगा। तथा आपको अपने पौधे पर वाटरिंग थोड़ा कम कर देना है। जब आपके पौधे की जो मिट्टी है वो अच्छी तरह से सूख जाए तभी आपको अपने पौधे पर वाटरिंग करनी है और आपको किसी भी तरह की पौधों पर केमिकल कंपोस्टिंग का प्रयोग नहीं करना है।